जय जय सिया राम, जय जय सिया राम। प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? और आशा है आप लोग सब सही होंगे। आइए आज हम आयुर्वेद को लेकर के एक बहुत ही आसान उपाय लेकर आए हैं, जो कि खांसी से संबंधित है। ठंडी में या गर्मी में, खासकर ठंडियों में खांसी की समस्या लोगों को बहुत परेशान करती है। वो दवा खाते हैं फिर भी सही नहीं होती है और हमेशा परेशान रहते हैं। ये चीज़ें आपको काफ़ी हद तक परेशान करती हैं और आप हाल बेहाल रहते हैं। खांसी एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है, इसको हमको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। आइए हम एक छोटा सा उपाय बताते हैं कि अगर आप खांसी में आप उसका प्रयोग करें तो बहुत ही अच्छी दवा है। इसका प्रयोग करने से तत्काल फ़ायदा खांसी में होता है। इससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। आइए हम उस दवा को आपको बताते हैं। और दवा है कि काली मिर्च को पीस लीजिए, काली मिर्च का पाउडर आपके पास हो, और शहद अगर अगर प्योर मिल जाए तो बहुत अच्छी बात। इसको मिला कर के आप यूज करिए, खांसी दूर भाग जाएगी। धन्यवाद दोस्तों, हर हर महादेव।